हाँ तो दोस्तों देख सकते हो दोनों एकदम ब्रदर्स मेरे साथ खड़ी हैं। ये है ZX-10R 2023 मॉडल, ये है 2021 मॉडल Z900। दोनों की साउंड सुनाऊंगा आपको। भाई साउंड एक नंबर है Z900 में, क्योंकि इसमें स्कॉर्पियन के एग्जॉस्ट लगे हैं। आप देख लो भाई, 1.5 लाख का सिस्टम है ये अप्रोक्सीमेटली। आवाज सुन लीजिए भाई, फायर शॉट मारती है बहुत तगड़ी। अब हम आपको दिखाते हैं 2023 मॉडल में जो एग्जॉस्ट आया है ZX-10R में। टॉक बहुत ही बढ़िया साउंड करता है। ऐसे साउंड नहीं आएगा जब मैं हाई RPM करूंगा, बहुत ही बढ़िया साउंड आएगा। तो भाई आफ्टर मार्केट एग्जॉस्ट की तरह साउंड आ रही है, एकदम मस्त।